हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम राधिका महेश्वरी। मैंने मेरी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था चिलब्लेन्स के बारे में। आज मैं डिस्कस करूंगी ऐसी एक बहुत ही माइनर सी प्रॉब्लम जो मेजर बन जाती है तो काफ़ी बड़े प्रॉब्लम्स को बढ़ावा देती है। वो है कफ। आज मैंने कफ की एक बहुत ही सिंपल होम रेमेडी आपसे शेयर करने जा रही हूँ। आइए तो देखते हैं उसके इंग्रेडिएंट्स। अदरक ये ड्राई कफ में बहुत यूज़फुल होता है। इसकी जो एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो हमारी नाक की मेम्ब्रेन्स को रिलैक्स करती हैं, जिस वजह से जो हमारी कफिंग होती है वो रिड्यूस हो जाती है। मेरी होम रेमेडी में हमें इसको 100 ग्राम्स लेना है। सबसे पहले हमें इस अदरक को पील ऑफ करना है और इसका रस निकालना है। हल्दी एक एंटीबायोटिक की तरह काम करती है। ये म्यूकस प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करके नेचुरली ही जो बैक्टीरियाज वहाँ रुके हुए होते हैं हमारी सांस की नली में उन्हें बाहर निकालती है। अब मेरी होम रेमेडी में इसको कैसे यूज़ करना है, आप इसकी क्वांटिटी 100 ग्राम्स लीजिए और फिर इसको पील ऑफ करके इसका भी रस निकाल लीजिए। अजवाइन की जो एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं वो इसको अपने आप में बहुत बेहतरीन बनाती हैं। ये हमारे पुराने सेल्स को रिप्लेनिश करके नए सेल्स बनाती है, हमारे ब्लड को प्यूरिफाई करती है और साथ ही साथ हमारे इम्यूनिटी लेवल्स को इंक्रीज़ करती है। इसमें एक्सपेक्टरेंट प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारे कफ को बाहर निकालती है और मेरी होम रेमेडी में इसे 2 टीस्पून्स लेना है। गुड़ के बहुत ही बेहतरीन फ़ायदे हैं। इसे सर्दियों में हम सब खाते हैं। ये हमारी बॉडी में हीट जनरेट करने का काम करता है और साथ ही साथ हमारे इम्यूनिटी लेवल को बढ़ाता है और इस रेमेडी में हमें इसे 100 ग्राम्स लेना है। इंग्रेडिएंट्स के बेनिफिट्स जानने के बाद में तो आइए जानते हैं कि इसे बनाते कैसे हैं। आप गुड़ को अच्छे से क्रश कर लीजिए, उसे कढ़ाई में डालिए, उसमें अदरक का रस, हल्दी का रस भी डाल दीजिए और लो फ्लेम में इसे पकाएं। साथ ही साथ इसमें अजवाइन की 2 टीस्पून डाल दीजिए। जब गुड़ कम्प्लीटली मेल्ट हो जाए आप फ्लेम को बंद कर दीजिए और इसे ठंडा होने के बाद में एयर टाइट कंटेनर में रखिए। ये रेमेडी 1.5 से 2 महीने तक ख़राब नहीं होगी। और रही बात इसके डोज की, अडल्ट्स में आप इसको दिन में 3 बार लीजिए और किड्स में 2 बार। एंड यस, ये बहुत अच्छी रेमेडी है। प्लीज़ इसे यूज़ करिए और मुझे कमेंट में बताइए ये आपको कितनी फ़ायदेमंद लगी। Thank you. If you found it useful, please subscribe my channel and yes, eat healthy and stay healthy.